तो हेलो गाइस, आप कैसे हैं? आई होप कि आप अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने हैं पानी टंकी। तो ये देखिए मेरा हेल्पर जो है वो वेल्डिंग कर रहा है। वो वेल्डिंग पूरा मार देगा, उसके बाद इसमें पानी रखने के लिए बन रहा है। वो गैस लाइन है जो आप अभी देखे, वो पीला कलर का। तो देखिए वेल्डिंग मार रहा है, अभी ये कंप्लीट है। पानी रखने के लिए 2 टंकी बना दिए हैं हम लोग। तो ये मेरा मशीन है, वेल्डिंग मशीन। तो ये टंकी है। तो वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।